अमदावाद सारवा सिविल हॉस्पिटल नी घोर बेदरकारी सामे आवी छे। दाखल दर्दीओना परिवार साथे गैरवर्तणूक थयानो पण आरोप लगाववामां आव्यो छे। डॉक्टर द्वारा योग्य सारवा न अपाई होवानो आरोप, સ્પાઇનના ઓપરેશન માટે દાખલ થયેલા દર્દીનો આક્ષેપ સામે આવ્યો છે। નર્સ દ્વારા મનફાવે તેવું વર્તન કરવામાં આવે છે તેવું દર્દીએ જણાવ્યું છે। તો ડોક્ટર દ્વારા યોગ્ય સારવાર ન અપાઈ હોવાનો આરોપ દર્દીના પરિવાર દ્વારા કરવામાં આવ્યો છે। નર્સ દ્વારા પણ મનફાવે તેવું વર્તન કરવામાં આવે છે। સ્પાઇનના ઓપરેશન માટે દાખલ થયેલા દર્દી દ્વારા આ આક્ષેપ કરવામાં આવ્યો છે। તો અમદાવાદ અસારવા સિવિલની આ ઘોર બેદરકારી સામે આવી છે, જેમાં અમદાવાદ સિવિલ હોસ્પિટલની આ ઘોર બેદરકારી કહી શકાય, કારણ કે દર્દીના પરિવાર દ્વારા આક્ષેપો કરવામાં આવ્યા છે। દાખલ દર્દીઓના પરિવાર સાથે ગેરવર્તણૂક થયાનો આરોપ લગાવવામાં આવ્યો છે। ડોક્ટર દ્વારા યોગ્ય સારવાર ન અપાય તેવો પણ આરોપ લગાવવામાં આવ્યો છે। નર્સ દ્વારા મન ફાવે તેવું વર્તન કરવામાં આવે છે તેવું પણ દર્દીના પરિવારનું કહેવું છે। સ્પાઇનના ઓપરેશન માટે દાખલ થયેલા દર્દીનો આ આક્ષેપ છે। તો નર્સ દ્વારા મન ફાવે તેવું વર્તન કરવામાં આવે છે તેવું દર્દી દ્વારા કહેવામાં આવ્યું છે। અમદાવાદ અસારવા સિવિલ હોસ્પિટલની આ ઘોર બેદરકારી કહી શકાય, અમદાવાદ અસારવા સિવિલની ઘોર બેદરકારી સામે આવી છે, જેમાં દાખલ દર્દીઓના પરિવાર સાથે ગેરવર્તણૂક થયાનો આરોપ લગાવવામાં આવ્યો છે। ડોક્ટર દ્વારા યોગ્ય સારવાર ન અપાઈ હોવાનો આરોપ પણ દર્દીના પરિવાર દ્વારા લગાવવામાં આવ્યો છે। તો આજ વિશે વધુ માહિતી સાથે અભિષેક વાઘેલ આપણી સાથે લાઈવ જોડાઈ ચૂક્યા છે। જી અભિષેક, જે પ્રમાણે અસારવા સિવિલની જે બેદરકારી સામે આવી છે, ડોક્ટર ઉપર આક્ષેપ લગાવવામાં આવી રહ્યા છે, શું છે વિગતો? જી બિલકુલ, જો વાત કરીએ તો કહી શકાય કે એશિયાની સૌથી મોટી હોસ્પિટલ જે છે તે અસારવા સિવિલ હોસ્પિટલ જે છે, ત્યાં અત્યારે હોસ્પિટલ તંત્ર દ્વારા ઘોર બેદરકારી જે છે તે અત્યારે હાલ સામે આવી છે। કહી શકાય કે મધ્યમ વર્ગના લોકો જે હોય છે તે અત્યારે હાલ હોસ્પિટલમાં દાખલ થતા હોય છે, અને તે લોકોની જે લોકોને સારવાર જે પ્રમાણે મળવાની હોવી જોઈએ તે પ્રમાણે મળતી નથી। એટલે કહી શકાય કે ક્યાંક ને ક્યાંક અત્યારે હાલ જે પ્રમાણે હું સીધા દ્રશ્યો બતાવવા માંગીશ કે અસારવા સિવિલ હોસ્પિટલ જે છે ત્યાં કહી શકાય કે મોટી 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 એક બેદરકારી જે છે તે સામે આવી છે। અત્યારે હાલ આપણી પાસે એક પરિવાર જે છે તે આપણી સાથે જોડાયું છે કે જેના પરિવારના સભ્ય જે છે તે અત્યારે સિવિલ હોસ્પિટલમાં દાખલ થયા છે। આપણે સીધી તેમની સાથે વાત કરીશું। कहाँ से आए हो, क्या नाम है आपका? मेरा नाम ब्रजेश राय है और मेरे पिताजी का नाम धर्म बहादुर राय है, और पिताजी मुंबई से इलाज कराने यहाँ पे आए हैं क्योंकि इस हॉस्पिटल का नाम बहुत ज़्यादा फेमस है और ये सुने थे कि एशिया में सबसे बड़ा हॉस्पिटल है ये, तो स्पाइन का ऑपरेशन कराने के लिए पिताजी यहाँ पर आए। लेकिन जिस दिन वो एडमिट हुए यहाँ पर स्पाइन के लिए, उसके दूसरे दिन ही डॉक्टर बोले कि 25 तारीख को इनका ऑपरेशन होगा, 25 सितंबर को, और ऑपरेशन के चार दिन के बाद डॉक्टर बोलते हैं कि इनको लेके जाओ घर, और चार दिन तक कोई ड्रेसिंग व्रेसिंग किए नहीं। ड्रेसिंग मैंने बोला कि सर इनका ड्रेसिंग करने दो, कम से कम टाका कैसा है कैसा नहीं है वो तो देखो, तो बोलते हैं तुम वो ले जाके पर्सनल डॉक्टर से करवा लेना, पर्सनल करवा लेना। आप तो आए थे, कौन से ऑपरेशन करवाने आए थे? शुरुआत से बताइए, जब आप ऑपरेशन के लिए आए हो तब कैसा माहौल था, उनकी तबीयत कैसी थी, और धीरे धीरे आपके साथ क्या क्या हुआ है, क्या कहोगे? वो सर 22 सितंबर की रात को हम यहाँ पे आए, तो उस समय वो थोड़ा इमरजेंसी पोजीशन में थे क्योंकि चल नहीं पा रहे थे, और मैंने डॉक्टर को बताया कि ये दो तीन दिन से खाना पीना नहीं खा रहे, और तो डॉक्टर लोग ने चेक किया और बोले कि ये इनके स्पाइन का प्रॉब्लम, स्पाइन का दर्द की वजह से इनको प्रॉब्लम है जिसकी वजह से खा पी नहीं रहे, वो स्पाइन के कमर की हड्डी में गैप हो गया है और नसें दब गई है, इसलिए वो चलते फिरते नहीं है। तो उन्होंने इमरजेंसी में एडमिट तो कर लिया, और 24 को विजिट हुआ डॉक्टर सर का, और उन्होंने 25 को ऑपरेशन कर दिया। मैं ऑपरेशन के लिए मैंने बोला कि सर ये कमजोरी वीकनेस महसूस कर रहे हैं, इनको अभी ऑपरेशन नहीं करो, दो चार दिन के बाद करो, क्योंकि ऑपरेशन कराने के कंडीशन में नहीं है। तो बोले कि नहीं, या तो ऑपरेशन कराओ या तो इनको डिस्चार्ज करा के घर ले जाओ। हम बोले सर हम मुंबई से आए फिर ऑपरेशन कराने, फिर थोड़ी ना दो चार दिन के बाद आएंगे, दो चार दिन हमको यहाँ पे इनको सही करो उसके बाद ऑपरेशन करो। वो बोले नहीं, या तो आप ऑपरेशन कराओ या तो चले जाओ लेके। तो मजबूरी में हमने ऑपरेशन कराया 25 को, और 25 के चार दिन के बाद, चार दिन में उन्होंने ड्रेसिंग वगैरह कुछ नहीं किया, वैसे ही पट्टी लगी हुई थी, और बोलते हैं कि इनको डिस्चार्ज करो और लेके जाओ। मैंने बोला सर अभी तो चार दिन हुए, कमर से बैठ भी नहीं सकते, और वीकनेस इनके बॉडी में बहुत ज़्यादा है, कैसे हम लेके जाएंगे? तो बोलते हैं कि एम्बुलेंस से लेके जाओ।
बोला एम्बुलेंस में 50-60 हज़ार हम थोड़ी ना एफोर्ड कर पाएंगे यहाँ से मुंबई, बोलते ट्रेन में लेके जाओ। अब ऑपरेशन कमर की हड्डी का ऑपरेशन किया, उसको ट्रेन में कैसे ले जाएंगे? तो फिर मैंने सीनियर डॉक्टर से बात किया, तो सीनियर डॉक्टर तो थोड़े सही है, रिस्पॉन्सिबल है, तो उन्होंने बोला ठीक है 2-4 दिन के बाद इनको लेके जाओ। 2-4 दिन के अंदर जब ये जूनियर डॉक्टर है तो मेरे ऊपर भड़क गए कि तुमने सर को कंप्लेन क्यों किया कि ड्रेसिंग नहीं करते, ध्यान नहीं देते हैं। वो 2-4 दिन में ही इनका तबीयत, एक दूसरी चीज़ भी सामने आई है, वार्ड आपका चेंज किया था, उसके बाद ड्रेसिंग के लिए अलग अलग पैसे लिए आपके साथ, और नर्स और डॉक्टर का व्यवहार कैसा था? सर जूनियर डॉक्टर का व्यवहार बिल्कुल बेकार है, नर्सें तो फिर भी अपनी ड्यूटी करती है, लेकिन जो जिम्मेदार आदमी होता है वो डॉक्टर है, और डॉक्टर अपने काम को गैर जिम्मेदाराना मतलब लापरवाही के हिसाब से करे, काम तो करते हैं लेकिन लापरवाही के हिसाब से करते हैं। मैंने 40-45 दिन से हॉस्पिटल में हूँ, मैंने देखा कि कई पेशेंट खाली जूनियर डॉक्टरों की वजह से सीरियस हो गए, और कई तो दुनिया छोड़ के चले गए, कई हॉस्पिटल छोड़ के चले गए, और यहाँ आने के बाद मेरे को मालूम पड़ा कि इस हॉस्पिटल में कितनी बड़ी कमी है। और मेरे पिताजी बैठ के खाते थे, पीते थे, बातचीत करते थे, उनको ये बुखार के वजह से ICU में शिफ्ट किए, वहाँ पे नली डाल रहे हैं, ज़बरदस्ती का नली डाल रहे हैं। मैंने बोला कि अभी ये खुद से सांस ले रहे हैं, फिर इनको वेंटिलेटर वाला क्यों दे रहे हैं? बोलते फिर आप जिम्मेदार हो। बोला हाँ ठीक है। और ICU में शिफ्ट होने के बाद भी 20 दिन तक ये नॉर्मल थे, बैठ के खाते पीते थे, बात करते थे, लेकिन खाली बीपी और हार्ट बीट की वजह से इन्होंने थोड़ा ऑब्जर्वेशन में रखा लास्ट में, और हर दिन एक्सरे करवा रहे, हर दिन ब्लड टेस्ट करा रहे, इनको ये नहीं पता चल रहा है कि इनके फेफड़े में इन्फेक्शन है, और इन्फेक्शन की दवा चालू नहीं कर रहे हैं। आज 22 दिन के बाद जब सीरियस हो गए तो बोलते कि इनके फेफड़े में इन्फेक्शन है और इनको हम बचा नहीं सकते, इस पेपर पे साइन कर दो। तो 22 दिन तक ICU में रख के क्या किए इन्होंने? और मुझे तो ऐसा डाउट है, क्योंकि जब ये डिस्चार्ज कर रहे थे ऑपरेशन के बाद तब तक तो सही थे, खाली कमर से नहीं चल पाते थे, आज इनको इन्फेक्शन हो गया है, तो डॉक्टर की लापरवाही से ही हुई है। सीनियर डॉक्टर को मैं कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन जूनियर डॉक्टर है उनके ऊपर आप जरूर ध्यान दीजिए, क्योंकि इनके वजह से कई लोग तकलीफ में आया हर जगह सीनियर। एक दूसरी चीज़ भी है कि सीनियर डॉक्टर कितनी बार आते हैं विजिट में और जूनियर डॉक्टर कितनी बार आते हैं? सर सीनियर डॉक्टर का मैंने देखा है सैटरडे विजिट होता है, लेकिन सीनियर डॉक्टर जब आते हैं पेशेंट को मिलने के लिए तो उनके सगे वालों को बाहर कर देते हैं, उनको बिल्कुल ही सीनियर डॉक्टर से मिलने नहीं देते हैं कि कोई प्रॉब्लम है, जूनियर डॉक्टर कैसे बिहेव करता है कैसे नहीं करता है वो बताने नहीं देंगे, तो हम कैसे बताएंगे उनको? वो तो कोई कोई है पहचान से तो चले जाता है सीनियर डॉक्टर तक, नहीं तो वो भी नहीं जाते हैं। और एक दूसरी चीज़ भी है कि आपके साथ जो जूनियर डॉक्टर है नर्स है थोड़ा दुर्व्यवहार भी हुआ है, किस तरह का व्यवहार हुआ है और आपसे कितने कितने पैसे लिए हैं? जी सर, मैं अगर कोई प्रॉब्लम बताता हूँ नर्सेस या डॉक्टर को तो बोलते हैं हमारा काम नहीं, तुम अपने डॉक्टर को बोलो, हम बोलते हैं हमारा डॉक्टर को वो तो पता चले, क्योंकि जिस ICU में एडमिट है वहाँ पे जो डॉक्टर और नर्स दिख रहे हैं तो हम उनको बोलते हैं, लेकिन वो बोलते हैं ये हमारा काम नहीं है, तुम जाके फिर हम डॉक्टर को ढूंढते कि हमारा डॉक्टर कौन है। अब जब पिताजी सीरियस हो गए हैं तो 2 दिन से डॉक्टर आ रहे हैं, बोलते कुछ प्रॉब्लम है तो बोलो हम तुम्हारे डॉक्टर है, और 20 दिन से कोई झांकने नहीं आता था, वो खाली आते हैं फाइल मेंटेन करके चले जाते हैं। मैंने उनको कई बार बोला कि सर इनका ड्रेसिंग कर दो, तो बोलते हैं वो ड्रेसिंग हमारा काम नहीं है। तो फिर मैं दूसरे को पैसे दे के मैंने ड्रेसिंग कराया, और वो ड्रेसिंग करने आते हैं जूनियर डॉक्टर, लेकिन कब कब आते हैं, जब कोई सीनियर डॉक्टर विजिट पे आएगा तो आएंगे उसके 1 घंटे पहले 1/2 घंटे पहले आके ड्रेसिंग करके फ़ोटो फाटो खींच के चले जाते हैं। मतलब मैंने उनको कई बार बोला सर इनका ड्रेसिंग रेगुलर होना चाहिए, बोलते तुमको कम मालूम है हम डॉक्टर हैं हमको पता है, आज वो इमरजेंसी कंडीशन में है ये जूनियर डॉक्टरों की वजह से। और खाली मैं अकेले नहीं, कई लोगों को मैंने देख चुका हूँ कि इमरजेंसी कंडीशन में जूनियर डॉक्टर की लापरवाही से आ गए हैं, या दुनिया छोड़ के चले गए या तो फिर हॉस्पिटल छोड़ के चले गए। एक दूसरी चीज़ है, आपने थोड़े टाइम पहले बताया था कि अलग अलग चार्ज लेते हैं यहाँ पे, जैसे डायपर के ऐसे अलग, कौन कौन से चार्ज लिए आपके साथ अभी? सर फर्स्ट तो यहाँ पे कि जो जनरल वार्ड में थे तो डायपर हमको यहाँ से मिलता था, और वो डायपर चेंज कराने के लिए मैं पहले नीचे जनरल वार्ड में 200 रुपये देता था, फिर इसके बाद हमको शिफ्ट किए हैं ICU वार्ड में, ICU वार्ड में हमको डायपर नहीं देते, बोलते तुम बाहर से लेके आओ। एक ही हॉस्पिटल है जनरल वार्ड में ये लोग खुद से डायपर देते हैं, और ICU में बोलते हैं कि तुम बाहर से लेके आओ। ठीक है, हम बाहर से भी लाते हैं, लेकिन वो डायपर भी चेंज कराने के लिए हमको चार्ज देना पड़ता है, ड्रेसिंग कराने के लिए हमको चार्ज देना पड़ता है। और कितना कितना चार्ज किस किस का होता है? अगर बेड बिस्तरा गंदा हो गया है तो वो भाई साफ़ नहीं करेगी, बोलेगी इसको साफ़ करने का 100 रुपया लगेगा,
और डायपर का नॉर्मली अगर डायपर नॉर्मली चेंज करेगी तो 50 रुपये उनको हम दे देते हैं, और ड्रेसिंग करेगा कोई तो उसको 100 रुपये दे देते हैं। जी बिल्कुल, जी कही सकते कि एशियानी सौथी मोटी हॉस्पिटल असारवा सिविल हॉस्पिटल है, और त्या कही सकते कि जे जूनियर डॉक्टरों से नर्स है ते लोगों की बेदरकारी जे छे ते घोर देखाई रही है। सामे सामे कही सकते कि दर्दी पास थी अलग अलग प्रकार ना जे चार्ज है ते पण लई रह्या छे, एटले खरेखर एक मोटो चिंता विषय है। हॉस्पिटल तंत्र कही सकते कि सुपरिटेन्डेंट तमाम लोग आनी पर नजर राखवी जोईए। जी बिल्कुल अभिषेक, आभार समग्र माहिती बदल।